Hello students, very warm welcome to you all in my class, in the class of accountancy, class 12th, where we were dealing with a very important chapter of term 2 accountancy, that was dissolution of the partnership and partnership firm. In this chapter, we have already discussed the concept of dissolution and the accounting treatment in the books of firm in the case of dissolution. As dealing that, we have also discussed and stated what should be the journal entry to place in various cases in the books of firm, and what should be the accounting treatment that should be made in the realization account as well as the partner's account while in the case of dissolution. Today, continuing and revising the same concept, we will also try to know that how the bank account will be prepared in the books of firm and how the journal entry concerned the financial transaction that actually affect the cash balances will record it in the books of firm in the case of dissolution, so that we could have a clear sense that what are the journal entries and what are the accounting treatment that took place in the firm while in the case of dissolution. So let us come and start the concept of preparation of bank account, and let us know how the bank account will be prepared and how the financial transaction will be recorded if the cash is directly affected in the case of dissolution. So let us talk about the bank account. As we very well know that the bank account is also refers to the cash transaction. That is why the cash account or the bank account have the same meaning. I hope the concept is very much clear to you. As I said, as in both cases, all the journal entries, all the cash transaction will be recorded as per the rule of nominal account, or we can say real account, where if the cash flows inward flow, then it will be debited, and if the cash flow outward, it will be credited. I hope the concept is very much clear to you. अगर पैसा आएगा तो हम उसको डेबिट करेंगे, और अगर पैसा जाएगा फर्म में किसी भी ट्रांजेक्शन के बिहाफ पे तो उसे हम क्रेडिट करेंगे. द सेम थिंग विल बी रिकॉर्डेड इन द बैंक अकाउंट व्हेन वी प्रिपेयर द फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन रिलेटेड टू द डिसोल्यूशन. एंड लेट अस नो हाउ द फॉर्मेट एंड व्हाट आर द कंटेंट रिलेटेड टू द बैंक अकाउंट टू प्लेस. So, in order to make a clear sense, we should also discuss and know that what is the format and what are the relative content related to the bank account. So, let us talk about the format. Here the rule of real account is categorized under two categories. That first one is debit and second one is credit. And it could be said that when a transaction or when through a transaction something moves inward in the firm, then it will be debited. As we are talking about the cash or bank account, in that case, whatever the transaction due to which the cash flow inwards in the firm will be debited, and it means inward flow of cash will be debited. And similarly, in the opposite manner, the outward flow of cash will be credited in the books. जब हम कैश के ट्रांजेक्शन को रिकॉर्ड करेंगे तो हम ये देखेंगे कि ऑर्गेनाइजेशन में किन ट्रांजेक्शन के बेसिस पे
कैश इनवर्ड फ्लो कर रही है और किन ट्रांजेक्शन के बेसिस पे कैश आउटवर्ड फ्लो कर रही है और उसी के बेसिस पे रिकॉर्डिंग की जाएगी। अगर किसी ट्रांजेक्शन में कैश की पेमेंट हो रही है, इट मींस कैश इज मूविंग आउटवर्ड ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन, इन दैट केस इन द कैश अकाउंट दैट पर्टिकुलर ट्रांजेक्शन विल बी क्रेडिटेड एंड अल्टीमेटली एट द वेरी सेम टाइम इफ द कैश मूविंग इनवर्ड टू द फर्म थ्रू अ स्पेसिफिक ट्रांजेक्शन, इट विल बी डेबिटेड इन द कैश अकाउंट वाइल प्रिपेयरिंग कैश और बैंक अकाउंट एंड द सेम रूल रिमेन सिमिलर इन द केस ऑफ प्रिपेयरिंग कैश अकाउंट वाइल इन द केस ऑफ डिसोल्यूशन ऑल्सो। सो अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग इज देयर दैट वेन एवर वी प्रिपेयर द कैश अकाउंट वी हैव टू मेक श्योर दैट द बैलेंस ऑफ कैश शुड नॉट बी देयर, मीन्स कैश अकाउंट में कोई क्लोजिंग बैलेंस नहीं होना चाहिए, क्योंकि जो कैश अकाउंट का जो बैलेंस है अगर फाइनल बैलेंस टैली कर जाता है, इट इज द अल्टीमेट अप्रूवल ऑफ द करेक्ट रिकॉर्डिंग ऑफ ऑल द ट्रांजेक्शन इन द केस ऑफ डिसोल्यूशन। यानी डिसोल्यूशन में हमने सारे ट्रांजेक्शन सही सही रिकॉर्ड किए हैं, इसका सबसे बड़ा एविडेंस, सबसे बड़ा प्रूफ यही है कि हम जितने भी कैश ट्रांजेक्शन के ट्रांजेक्शन को रिकॉर्ड करेंगे, एट द एंड ऑफ दैट ऑल हमारा कैश डेबिट टोटल और कैश क्रेडिट टोटल इक्वल आएगा। इट मीन्स देयर इज नो बैलेंस लेफ्ट इन द ऑर्गेनाइजेशन एट द एंड ऑफ हिज बिजनेस। जब बिजनेस एंड होगा तो हमारी ऑर्गेनाइजेशन के पास कोई कैश नहीं बचना चाहिए, नाइदर इन डेबिट साइड नॉर इन क्रेडिट साइड। और अगर ऐसा हुआ, इट मीन्स इट इज अ इम्प्लाइड अप्रूवल दैट ऑल द एंट्रीज मेड इन द कैश अकाउंट और इन द प्रीवियस एनी अकाउंट आर एब्सोल्यूटली करेक्ट एंड देर इज नो मिस्टेक टेकन इन द बुक्स ऑफ अकाउंट बाय द अकाउंटेंट। इट मीन्स यू कैन से दैट इट इज द अल्टीमेट अप्रूवल approval of correct recording of all the transactions of all the transactions if both sides of cash account account tally, अगर cash account के दोनों साइड आपस में एक दूसरे के इक्वल हो जाते हैं, इट मीन्स वी हैव मेड द इंटायर रिकॉर्डिंग इन द बुक्स ऑफ अकाउंट आर एब्सोल्यूटली करेक्ट एंड एज पर द रूल एंड एज पर द रेगुलेशन। अब इसके बाद हमें एक चीज़ और अश्योर करनी होगी, जहाँ तक अगर रिकॉर्डिंग की बात करें, उस रिकॉर्डिंग में हमने पहली बात कही कि अगर कैश अकाउंट जो है उसकी रिकॉर्डिंग के रूल की बात करें तो उसे हम रियल अकाउंट के रूल पे रिकॉर्ड करते हैं, और अगर इस क्रॉस चेकिंग की बात करें तो उसी क्रॉस चेकिंग के बेसिस पे एक और कॉन्सेप्ट निकल के आता है हमारी रिकॉर्डिंग का, दैट ऑल द एंट्रीज शुड बी रिकॉर्डेड इन द अपोजिट मैनर ऑफ द प्रीवियस रिकॉर्डिंग इन एनी अदर अकाउंट। कैश अकाउंट के पहले हमने दो अकाउंट और बनाए हैं और उन दोनों अकाउंट में जो भी ट्रांजेक्शन हमने कैश के नाम से डेबिट या क्रेडिट किया है, उन सारे ट्रांजेक्शन को अपोजिट मैनर में आकर के हम यहाँ पे रिकॉर्ड करेंगे। आइदर इफ वी हैव रिकॉर्डेड अ ट्रांजेक्शन इन अ रियलाइजेशन अकाउंट इन डेबिट साइड, एट द वेरी सेम टाइम इट विल बी रिकॉर्डेड इन द क्रेडिट साइड ऑफ कैश अकाउंट, एज इफ द ट्रांजेक्शन इज रिकॉर्डेड इन द क्रेडिट साइड इट विल बी द अपोजिट रिकॉर्डिंग इन द कैश अकाउंट ऑल्सो। यहाँ पे जहाँ भी किसी भी अकाउंट को हमने कैश अकाउंट के नाम से डेबिट या क्रेडिट किया है, उसकी पोस्टिंग इस अकाउंट में हम अपोजिट साइड में आके करते हैं। सो द कंक्लूजन ऑफ द रूल इज दैट रिकॉर्डिंग आर मेड इन अपोजिट ऑफ प्रीवियस
अकाउंट, किसी भी प्रीवियस अकाउंट में कैश अकाउंट की जहां भी रिकॉर्डिंग हमने की है उससे अपोजिट रिकॉर्डिंग हम करेंगे। यानी अगर सपोज रियलाइजेशन अकाउंट में डेबिट किया है तो कैश अकाउंट में क्रेडिट करेंगे, रियलाइजेशन अकाउंट में क्रेडिट किया है तो कैश में डेबिट करेंगे। इसी क्रॉस एंट्री के बेसिस पे हम दोनों अकाउंट को क्रॉस चेक कर लेते हैं और ये अश्योर कर लेते हैं दैट ऑल एंट्रीज आर रिकॉर्डेड करेक्टली। सो लेट अस सी हाउ दिस हैपेंस। सपोज वी हैव प्रिपेयर्ड टू डिफरेंट अकाउंट, फर्स्ट वन इज रियलाइजेशन अकाउंट एंड सेकेंड वन इज कैश अकाउंट। सो लेट अस सी हाउ द अपोजिट ट्रांजेक्शन टू प्लेस इन ईच ट्रांजेक्शन। सपोज वी आर रिकॉर्डिंग द बुक वैल्यू ऑफ असेट्स एंड लाइबिलिटीज, हम असेट्स की बुक वैल्यू और असेट लाइबिलिटीज बुक वैल्यू को रिकॉर्ड करेंगे तो नाम से रिकॉर्ड करेंगे ऑल असेट्स विल बी डेबिटेड एंड ऑल लाइबिलिटीज विल बी क्रेडिटेड, ठीक है। अब इसके बाद जो है अगर रिकवरी की बात की जाए तो रिकवरी में अगर हमने किसी भी ट्रांजेक्शन किसी भी लाइबिलिटी की कैश पेमेंट की तो बैंक अकाउंट के रूप में रिकॉर्ड करेंगे, अदरवाइज हम पार्टनर्स कैपिटल के नाम से रिकॉर्ड करेंगे। सिमिलरली अगर किसी ट्रांजेक्शन को हम किसी असेट्स को कैश सेल कर रहे हैं तो वहाँ पे बैंक अकाउंट को क्रेडिट करेंगे, अदरवाइज अगर उसी असेट्स को कोई पार्टनर लेके जा रहा है फॉर पर्सनल यूज तो उसे हम पार्टनर्स कैपिटल के नाम से रिकॉर्ड करेंगे। और ये दोनों ही ट्रांजेक्शन रियलाइज वैल्यू के साथ यानी वैल्यू ऑफ रिकवरी के साथ रिकॉर्ड किया जाएगा, ठीक है। अब सब इसके अलावा अगर हम मान लीजिए बात करते हैं रियलाइजेशन एक्सपेंस की तो उस रियलाइजेशन एक्सपेंस को भी हम बैंक अकाउंट के नाम से रिकॉर्ड करते हैं, ठीक है। और अल्टीमेटली एट द एंड ऑफ ऑल जब सारे ट्रांजेक्शन रिकॉर्ड कर लेते हैं तो प्रॉफिट एंड लॉस की एंट्री करते हैं बाय प्रॉफिट एंड लॉस ट्रांसफर टू पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट, ठीक है। और इसमें जितने भी पार्टनर्स हैं उनकी वैल्यू को कंसर्न पीएसआर के साथ मल्टीप्लाई करके उनकी एग्जैक्ट वैल्यू के साथ ट्रांसफर कर देते हैं, ठीक है। आई होप द कॉन्सेप्ट इज वेरी मच क्लियर टू यू। अब इसके बाद जब हम इसकी रिकॉर्डिंग करते हैं कैश अकाउंट में इसकी ट्रांसफरिंग करते हैं एक्चुअली, तो हम केवल वो ट्रांजेक्शन देखते हैं जिनमें कैश या बैंक इन्वॉल्व है। सो एज यू कैन सी देयर दैट ओनली दीज टू अकाउंट हैविंग द नेम ऑफ बैंक और कैश अकाउंट। पहले ट्रांजेक्शन जिसमें हमने लाइबिलिटीज को पे ऑफ किया, यानी फर्म जब किसी लाइबिलिटीज को पे ऑफ करती है, और दूसरा वो ट्रांजेक्शन जिसमें ऑर्गेनाइजेशन ने अपने असेट्स को सेल किया। इन दोनों ही ट्रांजेक्शन में हमारी ऑर्गेनाइजेशन ने बैंक अकाउंट को इंट्रोड्यूस किया। अब जब इसकी क्रॉस रिकॉर्डिंग की अगर हम बात करें तो क्रॉस रिकॉर्डिंग ठीक उसी तरीके से होगी जैसे हम पहले किसी अकाउंट में करते थे। सपोज बैंक अकाउंट की डेबिट पोस्टिंग हुई है रियलाइजेशन में तो उसकी अपोजिट पोस्टिंग यानी क्रेडिट साइड में पोस्टिंग करेंगे, बाय साइड में आएंगे और बाय साइड में किस अकाउंट से ट्रांसफर किया गया है उसका नाम लिखेंगे। और इफ यू वांट टू मेंशन सम मोर इट कुड बी मेंशन इन द ब्रैकेट और इन द एडिशनल इंफॉर्मेशन एज द असेट्स हैज बीन सोल्ड तो उस असेट्स का नाम लिखेंगे, ठीक है। और रियलाइज वैल्यू के साथ उसे रिकॉर्ड कर दिया जाएगा। ठीक उसी तरीके से अगर हम किसी लाइबिलिटीज को पे ऑफ कर रहे हैं, अगर हमारी ऑर्गेनाइजेशन किसी लाइबिलिटीज को पे ऑफ कर रही है तो उसकी रिकॉर्डिंग हमने रियलाइजेशन में डेबिट की थी तो उसके बेसिस पे यहाँ ट्रांसफर किया, और अल्टीमेटली किसी असेट्स को सेटल करने पे उसकी रिकॉर्डिंग डेबिट साइड में होगी, यानी कि उसमें भी हम रियलाइजेशन का नाम लिखेंगे और बैंक ब्रैकेट में उस कंटेंट का नाम लिखेंगे जिसकी बेसिस पे इनकम जनरेट हुई। सो इन द डेबिट साइड द नेम ऑफ द असेट्स विल बी डेबिटेड and in the credit side whatever the name of the liability to which the payment has been made by the organization will be credited। तो ये जो क्रॉस एंट्री है इसी तरीके से हम पार्टनर्स कैपिटल में भी ट्रांसफर करेंगे। जब पार्टनर्स कैपिटल में
ट्रांजेक्शन डेबिट होगा तो कैश अकाउंट में क्रेडिट करेंगे, पार्टनर्स कैपिटल में ट्रांजेक्शन क्रेडिट होगा तो कैश अकाउंट में हम बैंक अकाउंट में इसकी रिकॉर्डिंग डेबिट साइड में करेंगे। और इन दोनों को इंटीग्रेट करने के बाद जब हम कैश अकाउंट का फाइनल बैलेंस बनाएंगे तो इट हैज बीन स्टेटेड बिफोर यू दैट द फाइनल बैलेंस ऑफ कैश अकाउंट इन बोथ साइड मस्ट बी सेम। अगर इन दोनों की वैल्यू सेम आई इट मीन्स द ऑल द अकाउंट हैज बीन करेक्टली प्रिपेयर्ड एज पर द नॉर्मल रूल एंड एज पर द कॉन्सेप्ट। सो आई होप द कॉन्सेप्ट ऑफ कैश अकाउंट एंड द रिलेटेड फॉर्मेट इज वेरी मच क्लियर टू यू। लेट अस डील अ ब्रीफ कंटेंट रिलेटेड टू द कैश अकाउंट। लेट अस डील द फॉर्मेट एंड द कंटेंट रिलेटेड टू द कैश अकाउंट। कैश अकाउंट में क्या क्या चीज़ें जाती हैं, किन किन किस किस साइड में जाती हैं, इनकी पूरी बात अगर करें हम तो सबसे पहले कैश अकाउंट में जो ओपनिंग बैलेंस होगा बैलेंस ईडी के रूप में लिखा जाएगा। दैट बैलेंस शुड बी मेंशन इन द असेट साइड ऑफ द कैश एंड इट विल बी रिकॉर्डेड एज पर द बुक वैल्यू ऑफ असेट साइड। असेट साइड में हम इसकी बुक वैल्यू जो भी रिकॉर्डेड है उसके साथ इसको बैलेंस बीडी के रूप में रिकॉर्ड करेंगे। और इसके बाद जो है जितने भी ट्रांजेक्शन हम रियलाइजेशन अकाउंट के क्रेडिट साइड से लेकर के आ रहे थे उन सारे ट्रांजेक्शन को हम रियलाइजेशन अकाउंट के नाम से ही रिकॉर्ड करेंगे। और अगर हम क्लियरली आइडेंटिफाई करना चाह रहे हैं तो वेरियस रिकवरीज ऑफ असेट्स सेलिंग कंसिडरेशन consideration of assets जिनके बेसिस पे हमें पैसा रिकवर हुआ है। उसी तरीके से अगर किसी पार्टनर से हमें कोई पैसा मिल रहा है तो उसे पार्टनर्स कैपिटल के नाम से डेबिट करेंगे। और डिक्टेट करना चाहें अगर हम डिक्टेट कर सकते हैं और रिसीविंग फ्रॉम पार्टनर, ठीक है। पर इन दोनों की ही बुक वैल्यू रिकॉर्ड होगी, एक्चुअली रियलाइज वैल्यू रिकॉर्ड होगी, ठीक है। लेकिन यहाँ पर एज आई सेड कि जब हम किसी बैलेंस बीडी की बात कर रहे होते हैं तो बैलेंस बीडी में बुक वैल्यू रिकॉर्ड होगी वो भी असेट साइड की, क्योंकि अगर लायबिलिटी साइड में असेट्स की बात करें कैश बैलेंस की बात करें तो लायबिलिटी साइड में कैश बैलेंस तो कभी होगा ही नहीं। और अगर बैंक बैलेंस है इट मींस दैट इज शोइंग द ओवरड्राफ्ट बैलेंस, ठीक है। इट मींस इन द क्रेडिट साइड यू कुड आल्सो सी दैट बैलेंस बीडी मे रिटेन एंड व्हिच डिनोट्स द वैल्यू ऑफ ओवरड्राफ्ट overdraft and it should also be written in the value of book, ठीक है। और इसके बाद जो है जितने ट्रांजेक्शन रिकॉर्ड करेंगे जिसमें हमने रियलाइजेशन अकाउंट के डेबिट से इनको लेकर के आए हैं उन्हें भी हम रियलाइजेशन अकाउंट बैंक अकाउंट के क्रेडिट साइड में रिकॉर्ड करेंगे। और ये वो ट्रांजेक्शन होंगे जिनके बेसिस पे फॉर्म ने किसी भी तरीके की पेमेंट की है टू द आउटसाइड पार्टीज, ठीक है। लायबिलिटीज पेड बाय फर्म। सो आई होप द एंटायर कॉन्सेप्ट इज वेरी मच क्लियर टू यू। लायबिलिटीज को फर्म ने पे किया तो उसकी एंट्री होगी क्रेडिट साइड में, एज वेल एज अगर हम पार्टनर्स कैपिटल की डेबिट साइड से ट्रांजेक्शन लेकर के आ रहे हैं मीन्स पेमेंट मेड बाय द फर्म ऑन बिहाफ ऑफ द पार्टनर इट विल बी क्रेडिटेड एंड द नेम ऑफ द पार्टनर विल बी क्रेडिटेड हियर एज पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट।
एंड द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग एज आई टोल्ड टू यू दैट देयर शुड नॉट बी एनी बैलेंस रिमेन इन सीडी इन एनी साइड ऑफ कैश और बैंक अकाउंट. कैश अकाउंट या बैंक अकाउंट जब हम बनाएंगे तो कैश अकाउंट या बैंक अकाउंट की किसी भी साइड कोई भी बैलेंस सीडी नहीं रहनी चाहिए और दोनों ही बैलेंस आपस में टैली कर जानी चाहिए. इट हैव टू बी क्लियर बाई यू. सो I hope the concept of partner's capital, realization account and the balance of bank balance and cash balance are very much clear to you. And a part of that, we have also discussed the journal entries in some special regard as the workman compensation fund, and a part of the workman compensation fund, we have also discussed the realization account. इन सारी ट्रांजेक्शन की सारी एंट्रीज हम लोगों ने पूरी पूरी डिस्कस कर ली है, जिसके बेसिस पे आप एक कंप्लीट फुल फ्लेज क्वेश्चन लगा करके अपने सारे मार्क्स सिक्योर कर सकें. सो इन ऑर्डर टू मेक अ क्लियर रिवीजन, मेक अ क्लियर कॉन्सेप्ट, लेट अस रिवाइज द एंटायर कॉन्सेप्ट. हमने कहा कि जब हम पार्टनर्स कैपिटल बनाते हैं, जब हम डिसोल्यूशन की एंट्री करते हैं, तीन मेजर अकाउंट बनाते हैं अकाउंटिंग ट्रीटमेंट इन केस ऑफ डिसोल्यूशन. डिसोल्यूशन के केस में तीन मेजर अकाउंट हम बनाते हैं और वो मेजर अकाउंट कौन कौन से होते हैं एज आई टोल्ड यू. सबसे पहला हमारा होता है रियलाइजेशन अकाउंट, दैट इज बेस्ड ऑन द रूल ऑफ नॉमिनल अकाउंट. नॉमिनल अकाउंट एंड अल्टीमेटली अ पार्ट ऑफ दैट वी विल ऑल्सो प्रिपेयर द पार्टनर्स कैपिटल और करेंट अकाउंट. पार्टनर्स कैपिटल और करेंट अकाउंट that is always made in the rule of personal account and a part of that when we have talked about cash or bank account it will prepared as per the rule of real account. So all the rule of golden rule are implemented here and it concerned with the recording of book value and realized value of various assets and liabilities and ultimately when we talk about personal account it records records the book value. Sorry, it will record the transaction between the partners and the firm on accrual basis. And a part of that, we will also, when we talk about the real account or a cash account, it records cash transaction. There's a flow of cash moves inward or outward of the organization. Where cash flow
इनवर्ड और आउटवर्ड ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन। सो आई होप द कॉन्सेप्ट इज वेरी मच क्लियर टू यू। अब इसकी बेसिस पे हम बात करेंगे उन सारे अकाउंट की, उन सारे प्रैक्टिस प्रॉब्लम की जो इसके बाद हम लोग जो है डील करेंगे। और इसके अलावा हमने आपको प्राइमरी रिकॉर्डिंग बताई है रिलेटेड टू द मेजर इंक्रीज। That is related to recording of book value and realized value of assets and liabilities. इसके अलावा हमने आपको बताया recording of realization expense in various cases. और इसके अलावा हमने वर्कमैन कंपेंसेशन फंड की भी बात की। इन वेरियस केसेस और साथ ही साथ हमने बात की ऑन द ट्रांजेक्शन रिकॉर्डिंग ऑफ और द ट्रांजेक्शन रिलेटेड टू विच कैश बेस्ड ट्रांजेक्शन और पार्टनर्स बेस्ड ट्रांजेक्शन, यानी जिनमें पार्टनर्स इन्वॉल्व नहीं हैं। दीज ऑल कॉन्सेप्ट एंड टॉपिक हैव बीन कवर्ड बिफोर यू एंड इन द नेक्स्ट लेक्चर वी विल डील द टॉपिक रिलेटेड टू द प्रैक्टिस प्रॉब्लम ऑफ दिस चैप्टर। So till then, take care and goodbye.